मैक्सिमम लोगों को लगता है कि डोडो एक बहुत ही बुद्धू बर्ड था, इसीलिए एक्सटिंक्ट हो गया। पर ऐसा नहीं है। असल में डोडो मॉरिशस आइलैंड पे पाए जाते थे, जहाँ पे इनका कोई प्रेडिटर नहीं था। मतलब इनसे लड़ने वाला, खाने वाला, पकड़ने वाला कोई जानवर नहीं था, और इसीलिए कोई नेचुरल प्रेडिटर ना होने के चलते ये उड़ना भूल गए थे, लड़ना भूल गए थे, और किसी से भी डरना भूल गए थे। मतलब मस्त खाते थे, रहते थे। पर तभी 1598 में वहाँ इंसान पहुँचते हैं और देखते हैं कि यहाँ तो बहुत सारे बर्ड्स हैं जिनको ये मारकर खाने लगे, और ये अपने साथ पिग्स, रैट्स, मंकीज वगैरह भी ले गए थे, जो क्या करने लगे कि डोडोस के अंडे को तबाह करने लगे, जिससे धीरे धीरे उनका पॉपुलेशन कम होता गया और 1681 तक डोडो